दोस्तों ये देख सकते हैं हमारे पास देसी मुर्गी पालन का एक छोटा सा सेटअप, जहाँ पे देख सकते हैं महज 30 बाई 10 में इस तरीके की फार्मिंग करी जा रही है। देखिए किस तरीके से मुर्गियाँ ऊपर उड़ के बैठती हैं। तो किसान साथियों, इस तरीके की फार्मिंग आप लोग भी कर सकते हैं। और एक चीज़ आपको हम दिखाते हैं, जो मुर्गियों का बादशाह होता है, इसको बोलते हैं असील। ये किस तरीके से भाग रहा है, और इधर भी 2-3 बर्ड, एक एडल्ट बहुत ज़ोरदार है। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये असील जो है तो मुर्गियों की पार्टी बोला जाता है।